आज हम लोग गाड़ियों को ऊपर से गिराकर देखते हैं कौन सी गाड़ी बचती है और किसका कचूमर बनता है। सबसे पहले 5 कारों को गिराते हैं और इनका तो कचूमर बन गया। फिर बारी आती है 5 कारों और 3 बसों, और ये क्या, इनका भी कचूमर बन गया। अब एक ही बार में 8 बसों को गिराकर देखते हैं, लेकिन बसों का भी कचूमर बन गया। लेकिन एक ही बार में 13 बसों को गिराएंगे। उसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। सब बसों का कचूमर बन गया।